सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन जदीद तामीर की जानिब एक और अहम कदम बढ़ा चुका है। आलमी मियार के मुताबिक तैयार किया जा रहा है। स्टेशन आइंदा 13 महीनों में मुकम्मल होकर मुसाफिरों के लिए दस्तयाब होगा। 151 साल पुराना ये तारीखी रेलवे स्टेशन अब नए अंदाज और जदीद सहूलतों से आरास्ता हो रहा है। रोजाना सैकड़ों ट्रेनें यहाँ से चलती हैं और लाखों मुसाफिर अपनी मंजिलों तक पहुँचते हैं। इसी जरूरत को मद्देनजर रखते हुए अगले 30 साल की जरूरत के मुताबिक स्टेशन को रीडिजाइन किया जा रहा है। मरकजी वजीर किशन रेड्डी के मुताबिक इस मंसूबे के पहले मरहले पर 715 करोड़ रुपए की लागत आ रही है। इनका कहना है कि सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन मुस्तकबिल में हैदराबाद की शान बनने जा रहा है। नए डिजाइन में 3000 मुसाफिरों के बैठने के लिए वसी वेटिंग हॉल, कैट स्टॉल, 26 लिफ्ट, 32 एस्केलेटर्स, 2 ट्रैवलिटर्स, बिल्कुल एयरपोर्ट तर्ज के एयर कॉन्कोर्स, मल्टी लेवल पार्किंग और आमदोरफ्त में आसानी के लिए स्काईवेज शामिल किए जा रहे हैं। मेट्रो स्टेशन से बराह रास्त रेलवे स्टेशन और बस स्टॉप तक आने जाने की सहूलत भी फराहम की जा रही है। काम मुकम्मल होने के बाद रोजाना तकरीबन 2 लाख से ज्यादा मुसाफिर इस स्टेशन से सफर कर सकेंगे।